عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها فكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: حفت الجنة بالمكاره، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، رب زدني علما، اللهم رب زدني علما، آمين. معزز سامعین، بزرگوں، کرنول کے مختلف علاقوں سے، اطراف و اکناف سے تشریف لائے ہوئے معزز حاضرین، نوجوان دوستوں، پردہ نشین اسلامی ماؤں اور بہنوں اور پیارے بچوں، سب سے پہلے ہر قسم کی تعریف و توصیف، کبریائی اور بڑائی، عزت و بزرگی صرف اور صرف اللہ رب العالمین کے لیے ہے، جس نے ہم سب کو انسان بنایا، اور انسان بنانے کے بعد سب سے بڑا احسان یہ کیا کہ ہم سب کو مسلمان بنایا. وہی رب العالمین ہے، وہی رب السماوات والارض ہے، وہی خالق کائنات ہے، اور وہی مالک یوم الدین ہے. اس دنیا کے اندر جتنے بھی درخت ہیں انہیں قلم بنا دیا جائے، اور جتنا بھی سمندر ہے اس کے پانی کو سیاہی بنا دیا جائے، اگر اس قلم اور سیاہی کے ذریعے ہم اللہ کی تعریف لکھنا چاہیں، ہم اللہ کے احسانوں کو لکھنا چاہیں، لنفد البحر قبل ان تنفد کلمات ربی، قلم ختم ہو جائیں گے، سیاہی ختم ہو جائے گی، تب بھی ہم مکمل طور سے اللہ کی حمد و ثنا لکھ نہیں سکتے ہیں. یہ اللہ کی بہت مختصر سی تعریف ہے. بعدہ میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ جتنے آسمان کے اندر تارے ہیں ان تاروں کی تعداد سے زیادہ، جتنا سمندر کا پانی ہے ان کے قطرات کی تعداد سے زیادہ، جتنے درخت پر پتے ہیں ان پتوں کی تعداد سے زیادہ، قیامت کی صبح تک درود و سلام کے پھولوں کی بارش ہو، آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، اللہم صلی وسلم وبارک علیہ.
حضرات کوئی اوپر چلا جائے، جیسا کہ آپ لوگوں کو بتایا جا چکا ہے کہ آج ہم جس موضوع پر گفتگو کریں گے اس کا تعلق جنت سے ہے، یعنی جنت کے اندر کون کون سی نعمتیں ملیں گی۔ بات شروع کرنے سے قبل اللہ سے دعا ہے وہ ہم سب کو سننے کے ساتھ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور سمجھنے کے بعد ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جنت، یہ بہت آسان ٹاپک ہے اور آپ لوگوں نے بہت کچھ جنت کے بارے میں سنا ہوگا کہ جنت کے اندر یہ ملے گا، جنت کے اندر وہ ملے گا، جنت کے اندر ایسی چیزیں ہوں گی، جنت کے اندر ویسی چیزیں ہوں گی۔ تو جنت کے بارے میں ہم اور آپ سنتے آتے ہیں، لیکن میں نے پھر بھی اس موضوع کا انتخاب کیا ہے، میں نے پھر بھی یہ موضوع چنا ہے اس لیے کہ قرآن کے اندر بار بار مختلف مقامات پر جنت کا ذکر کیا گیا ہے، بار بار جنت کا تذکرہ آیا ہے اور جنت کا شوق دلایا گیا ہے۔ تو لہٰذا اس ٹاپک پر بھی کچھ باتیں ہونا چاہیے، اور انشاءاللہ وہ باتیں اور ترتیب کے ساتھ بتانے کی کوشش کروں گا تاکہ آپ لوگوں کے ذہن کے اندر بیٹھ جائے۔ جنت ایک ایسی چیز ہے کہ کوئی بھی مسلمان ہو وہ اس کی تمنا کرتا ہے کہ میں جنت کے اندر چلا جاؤں۔ کتنا ہی بڑا گنہگار ہو، خطا کار ہو، بدکار ہو، نیکوکار ہو، لیکن اس کی یہ تمنا ضرور رہتی ہے کہ جنت میں چلا جائے۔ مرد کی بھی تمنا ہے کہ جنت میں چلا جائے، ہر عورت کی تمنا ہے کہ جنت میں چلا جائے، چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں ان کی بھی تمنا ہوتی ہے وہ جنت میں چلے جائیں۔ تو جنت کی تمنا ہر کوئی کرتا ہے۔ جنت یہ عربی زبان کا ورڈ ہے، عربی زبان کا لفظ ہے، اور جنت کا مطلب ہوتا ہے گارڈن، باغ، گلستان۔ جنت کا مطلب ہوتا ہے باغ۔ اور آپ کو میں ایک نقطہ بتاؤں، جس نام کے اندر جیم اور نون آ جائیں تو اس کے اندر چھپنے کا معنی پیدا ہو جاتا ہے اپنے آپ۔ جس لفظ کے اندر، جس نام کے اندر جیم اور نون آ جائیں تو اس کے اندر چھپنے کا معنی پیدا ہو جاتا ہے۔ جنات کے اندر جیم اور نون ہے، جنات، اسی لیے وہ چھپے ہوتے ہیں، آپ کو اور ہم کو دکھائی نہیں دیتے۔ ماں کے پیٹ کے اندر جو بچہ ہوتا ہے اسے عربی میں جنین کہا جاتا ہے، اس میں بھی جیم اور نون ہے، یعنی وہ چیز چھپی ہوئی ہے، وہ ہمیں دکھتا نہیں ہے۔ جنگ کے اندر جو ڈھال جانتے ہیں، گول سی ہوتی ہے، اور جب کوئی تلوار مارتا تھا تو آدمی اس کو آگے کر دیتا تھا، یعنی تلوار کے پیچھے چھپ جاتا تھا، اسے عربی کے اندر جننا کہا جاتا ہے، یعنی انسان اس کے پیچھے چھپ جاتا ہے۔ تو جس لفظ کے اندر جیم اور نون آ جائیں اس کے اندر چھپنے کا معنی پیدا ہو جاتا ہے۔ تو جنت کے اندر بھی جیم اور نون ہے، جہنم کے اندر بھی جیم اور نون ہے، تو یہ دونوں چیزیں ابھی ہم اور آپ سے چھپی ہوئی ہیں، یہ ہمیں اور آپ کو نظر نہیں آئیں گی۔ یہ کب ملیں گی؟ مرنے کے بعد۔ تو جنت چھپی ہوئی ہے۔ جنت کے علاوہ اور بھی نام ہیں۔ جنت کا ایک نام دار السلام ہے، جنت کا ایک نام مقام امین ہے، جنت کا ایک نام مقعد صدق ہے، جنت کا ایک نام جنت النعیم، جنت المعوی ہے۔ تو یہ جنت کے نام ہیں۔ تو انشاءاللہ ہم جنت پہ گفتگو کریں گے، لیکن جی چاہتا ہے اس سے پہلے ایک حدیث آپ کو سنا دوں، اگر یہ حدیث سن لیں گے تو آگے جو باتیں آئیں گی اس کو سمجھنے میں پریشانی نہیں ہوگی۔ بخاری کی حدیث ہے، اللہ کے نبی لیٹے ہوئے ہیں، آپ سو رہے ہیں، اور دو فرشتے اللہ کے نبی کے پاس آ کر کے بیٹھ جاتے ہیں۔ اللہ کے نبی سو رہے ہیں، دو فرشتے اللہ کے نبی کے پاس آ کر کے بیٹھ گئے۔
अब वो दोनों फरिश्ते आपस में गुफ्तगू कर रहे हैं, आपस में बातचीत कर रहे हैं। एक फरिश्ता कहता है दूसरे फरिश्ते से, ये जो सो रहे हैं कौन? जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम इनका कोई एग्जाम्पल पेश करो, इनकी कोई मिसाल दो। एक फरिश्ता दूसरे फरिश्ते से कह रहा है कि तुम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई मिसाल पेश करो। अब वो दूसरा फरिश्ता अल्लाह के नबी की कैसी मिसाल देता है, वो दूसरा फरिश्ता मिसाल कितनी प्यारी मिसाल है। दूसरा फरिश्ता कहता है कि नबी की मिसाल ऐसी है जैसे कि बनाने वाले ने एक मकान बनाया और मकान बनाने के बाद उसमें दस्तरखान बिछाया और दस्तरखान बिछाने के बाद एक आदमी से कहा कि जाओ लोगों को बुला करके लाओ। वो आदमी बुलाने गया, कुछ लोगों ने दावत कबूल की और कुछ लोगों ने दावत कबूल नहीं की। अब ये फरिश्ता कहता क्या मतलब, मुझे तो कुछ समझ में नहीं आया, ये कैसी मिसाल दी तुमने। वो दूसरा फरिश्ता कहता है कि घर बनाने वाला अल्लाह है, जो घर बनाया है वो जन्नत है, जो दस्तरखान बिछाया है वो इस्लाम है, और जिनको बुलाने के लिए भेजा है वो जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। जो आ गए वो जन्नती हैं और जो नहीं आए वो जहन्नमी है। कितनी प्यारी मिसाल, बुखारी की हदीस है। एक सवाल और है, अभी थोड़ा रुकते हैं हम लोग। कुछ लोग जन्नत और जहन्नम के बारे में एतराज़ करते हैं और उनका ये अकीदा है कि जन्नत और जहन्नम कोई चीज़ नहीं है, वो इन दोनों चीज़ों का इनकार करते हैं। ये बात गलत है, जन्नत और जहन्नम है। अल्लाह के नबी फरमाते हैं जब रमजान आता है तुफ्तहत अबवाबुल जन्ना व गुल्लिकत अबवाबु जहन्नम, जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं और जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं, तो मालूम चला जन्नत है। अगर जन्नत नहीं होती तो दरवाजे कहां से होते। अल्लाह के नबी फरमाते हैं जब आदमी मर जाता है अगर वो जन्नती होता है तो सुबह शाम उसको उसका ठिकाना दिखाया जाता है, और अगर जहन्नमी होता है तो सुबह और शाम उसको जहन्नम जो उसका ठिकाना है वो दिखाया जाता है। तो इससे मालूम हुआ कि जन्नत बनके तैयार है, जन्नत मौजूद है। लिहाजा कोई आदमी अगर ये कहता है कि जन्नत नहीं है जहन्नम नहीं है तो वो आखिरत का इनकार कर रहा है और ऐसा आदमी काफिर है। तो अब चलिए जन्नत की तरफ। लेकिन एक सवाल और कि जन्नत कहाँ है, जन्नत कहाँ है, इसका जवाब ले लीजिए। وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً أُخْرَى عِنْدَ سِدْرَةِ الْمُنْتَهَى عِنْدَهَا جَنَّةُ الْمَأْوَى। पहली रात में मेराज के मौजू पे तकरीर हो रही थी, मैंने बताया था एक दरख्त है जिसकी जड़ से चार नहरें निकल रही हैं, जिसके फल बड़े बड़े हैं, पत्ते बड़े बड़े हैं, और जिस पर परिंदे हैं वो सारे के सारे सोने के हैं। अल्लाह ताला फरमाता है वलकद रआहु नज़लतन उखरा इंद सिदरतिल मुंतहा इंदहा जन्नतुल मावा। ये जो जन्नत है ये सिदरतुल मुंतहा के पास है, उसी बेरी के पेड़ के पास है, उसी दरख्त के पास है जिसकी जड़ से चार नहरें निकल रही हैं। इंदहा जन्नतुल मावा, सिदरतुल मुंतहा के पास ही जन्नत बनाई हुई है। तो जन्नत कहाँ है, सिदरतुल मुंतहा के अंदर। अब चलिए जन्नत में, अब जन्नत चलते हैं, जन्नत देखते हैं कैसी है। जन्नत में जाने के लिए पहले गेट पे जाना पड़ेगा। गेट पे जाएंगे नहीं, कूद के जाएंगे डायरेक्ट, पहले गेट पे जाइए। अल्लाह के नबी फरमाते हैं नहनु सबिकून अल अव्वलून, हम वो है जो सबसे पहले जन्नत के दरवाजे पर जाएंगे, हम सबसे बाद में आए हैं मगर सबसे पहले जाएंगे। क्या मतलब, यानी जो नबी की उम्मत है ये सबसे लास्ट में आई है और सबसे पहले ये जन्नत के दरवाजे पर जाएगी। मालूम हुआ जन्नत के दरवाजे हैं, कितने दरवाजे हैं, आठ दरवाजे हैं। अल्लाह के नबी फरमाते हैं फिल जन्नत समानियता बुवाब, जन्नत के अंदर आठ दरवाजे हैं। एक दरवाजे का नाम उसमें बाबुर रैयान है, जिससे सिर्फ रोजेदार ही दाखिल होंगे। तो जन्नत के अंदर आठ दरवाजे हैं। अल्लाह के नबी फरमाते हैं जो आदमी वुजू बनाकर ये दुआ पढ़ लेता है अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, अल्लाहुम्मा जअलनी मिनत तव्वाबीन व जअलनी मिनल मुततहिरीन, ऐसे आदमी से कहा जाएगा आए फला शख्स, तुझे जन्नत के जिस दरवाजे से दाखिल होना चाहते हो जा। जन्नत के आठ दरवाजे हैं।
अल्लाह के नबी जन्नत का जिक्र फरमा रहे हैं, हिसाब किताब का जिक्र फरमा रहे हैं। अल्लाह के नबी फरमाते हैं जो लोग रोजेदार होंगे उन्हें बाबू रैयान से बुलाया जाएगा। फरिश्ते कहेंगे आए रोजेदारों आओ इस दरवाजे से दाखिल हो जाओ। जो लोग जिहाद में शरीक हुए होंगे उनको जिहाद के दरवाजे से बुलाया जाएगा। आए मुजाहिदों आओ इस दरवाजे से दाखिल हो जाओ। जो लोग नमाज के पाबंद होंगे उन्हें बाबू सलाह से बुलाया जाएगा। आए नमाज वालों आओ इस दरवाजे से दाखिल हो जाओ। हजरत अबू बकर भी मौजूद हैं। सहाबा का जज्बा देखिए, सहाबा का ईमान देखिए। हजरत अबू बकर फरमाते हैं आए अल्लाह के नबी क्या कोई ऐसा भी आदमी होगा, क्या कोई ऐसा भी शख्स होगा जिसको जन्नत के आठों दरवाजों से बुलाया जाए। अल्लाह के नबी फरमाते हैं अर्जु अन तकूना मिनहुम। आए अबू बकर मुझे गुमान है तुम भी उन्हीं लोगों में से होगे, तुम्हें भी जन्नत के आठों दरवाजों से बुलाया जाएगा। जन्नत के आठों दरवाजों से तुमको बुलाया जाएगा, जन्नत के आठों दरवाजे। हम मर्द हैं, कितने पापड़ बेलना पड़ते हैं हमें जन्नत में जाने के लिए, कितनी मुश्किलें बर्दाश्त करना पड़ती हैं। लेकिन औरतें ऐसी हैं अगर पांच काम कर लें तो अल्लाह ताला जन्नत के आठों दरवाजों इनके लिए खोल देगा। मेरी माए बहन गौर करें। अल्लाह के नबी फरमाते हैं अल मरअतु इदा सल्लत खमसहा वसामत शहरहा व अहसनत फरजहा व अताअत बालहा व हफिज़त फुरूजहा फलतदखुल मिन अबवाबिल जन्नति शीते। अल्लाह के नबी फरमाते हैं जो औरत पांचों वक्त की नमाज पढ़ ले, अल मरअतु इदा सल्लत खमसहा व सामत शहरहा और रमजान के रोजे रख ले, व अताअत बालहा और अपने शौहर की फरमा बरदारी कर ले, व हफिज़त फुरूजहा और अपनी शर्मगाह की हिफाजत कर ले और अपनी शर्मगाह की हिफाजत कर ले, रमजान के रोजे रख ले, नमाज पढ़ ले, अपने शौहर की फरमा बरदारी कर ले, ऐसी औरत से अल्लाह कयामत के दिन कहेगा फल तदखुल मिन अबवाबिल जन्नति शीती, जन्नत में जिस दरवाजे से दाखिल होना चाह तू हो जा। तो मेरे प्यारे साथियों जन्नत के अंदर आठ दरवाजे हैं। अल्लाह के नबी फरमाते हैं नहनु सबिकून अलवलून, हम सबसे आखिर में आए हैं और सबसे पहले जन्नत के दरवाजे पर जाएंगे, सबसे पहले जन्नत के गेट पर पहुंचेंगे, सबसे पहले नबी की उम्मत जन्नत के दरवाजे पर पहुंचेगी। अभी जन्नत के दरवाजे पे खड़े हुए हैं, अभी जन्नत के दरवाजे नहीं खुले हैं। अल्लाह के नबी फरमाते हैं अना अव्वलू, मैं पहले ऐसा आदमी रहूंगा जो जन्नत के दरवाजे पे दस्तक दूंगा, जन्नत की बेल दबाऊंगा, जन्नत के दरवाजे पे दस्तक दूंगा, अंदर से आवाज आएगी कौन आया है, मैं कहूंगा मैं मोहम्मद हूं। अल्लाह के नबी फरमाते हैं जैसे ही मैं मोहम्मद कहूंगा मेरे लिए जन्नत के दरवाजों को खोल दिया जाएगा और जन्नत का फरिश्ता कहेगा आपका आना मुबारक हो, खुशामदीद, आपका इस्तकबाल है, आपका आना मुबारक हो। और मुझे यह हुक्म दिया गया है कि जब तक आप दरवाजे पर ना आए मैं किसी के लिए दरवाजा नहीं खोलूंगा। आपका आना मुबारक हो, यह दरवाजा आपके लिए खुल गया है। अल्लाह के नबी फरमाते सबसे पहले मैं दरवाजे पर दस्तक दूंगा। एक बात बताऊं मजे की, जन्नत के दरवाजे कितने बड़े, आठ है और बड़े कितने हैं किसी ने नहीं बताया होगा आज तक। अल्लाह के नबी फरमाते हैं जन्नत के दरवाजे नहीं, देखो दरवाजे दो तरीके के होते हैं, एक दरवाजा तो ऐसा होता है एक ही पूरा सब बंद कर देते हैं, होता है नहीं होता है, और एक दरवाजे होते हैं जिसके दो पट होते हैं, ऐसे जब खुलते हैं तो ऐसे खुलते हैं। आप लोगों के घरों में ऐसे दरवाजे होंगे, दो पट, दो मिसरे, तो दरवाजा तो जन्नत के जो दरवाजे हैं वो एक दरवाजा दो पट का है, दो मिसरे, एक दरवाजा, दो दरवाजा, तीन दरवाजा, ठीक। यानी आठ दरवाजे कितने मिसरे हो गए, सोलह मिसरे। अब एक मिसरे की दूरी कितनी कितनी है, एक मिसरे से दूसरे, एक मिसरे से उसी मिसरे की दूरी कितनी है। अल्लाह के नबी फरमाते हैं जितनी दूरी मदीना से लेकर बसरा तक की है उतनी दूरी एक मिसरे के दरमियान की है। सहाबा ने पूछा आए अल्लाह के नबी इतनी दूरी, फरमाया एक मिसरे के दरमियान इतनी दूरी है जितनी दूरी मदीना से लेकर बुसरा तक की है। और जानते हो मदीना से बुसरा की कितनी दूरी है, 1500 किलोमीटर की दूरी है। मैं दरवाजे की बात नहीं कर रहा हूं, मैं सिर्फ एक मिसरे की बात कर रहा हूं, एक पट की बात कर रहा हूं। अल्लाह के नबी फरमाते हैं एक पट की इतनी दूरी है जिस तरह की मदीना से बुसरा तक की दूरी, और मदीना से बुसरा तक 1500 किलोमीटर की दूरी है। आठ दरवाजे हैं,
پٹ اتنے بڑے بڑے ہیں، 16 پٹ ہیں اور وہ 8 دروازے ہیں۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں میں جنت کے دروازوں پر پہنچوں گا اور دروازے پہ دستک دوں گا، اندر سے آواز آئے گی کون آیا ہے، میں کہوں گا میں محمد ہوں۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں میرے لیے جنت کے دروازے کھول دیے جائیں گے، چلیں جنت میں چلیں گے؟ نہیں، ابھی تھوڑا رکیے، یہاں روکیں گے ابھی آپ کو، اتنی آسانی سے تھوڑے نہ جانے دیں گے، ابھی رکیے۔ جنت میں کوئی 5 فٹ، دنیا کے اندر کوئی 5 فٹ کا ہے، کوئی 7 فٹ کا ہے، کوئی لمبا ہے، کوئی اس سے بھی زیادہ لمبا ہے، کوئی ناٹا ہے، کوئی بہت ہی ناٹا ہے، تو کیا یہ سب جنت میں ایسی جائیں گے؟ نہیں۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں جنت میں جانے سے پہلے سارے لوگوں کے قد کو سویہ برابر کر دیا جائے گا، سارے لوگوں کے قد کو برابر کر دیا جائے گا، اور کتنا برابر کر دیا جائے گا؟ اللہ کے نبی فرماتے ہیں جتنی لمبائی حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی تھی اتنی لمبائی سارے لوگوں کی کر دی جائے گی۔ صحابہ کہتے ہیں آئے اللہ کے نبی آدم علیہ السلام کی کتنی لمبائی تھی؟ اللہ کے نبی فرماتے ہیں 60 ذراعاً، 60 ہاتھ کی لمبائی تھی، یعنی سارے لوگوں کو 60 ہاتھ کا کر دیا جائے گا، کوئی ناٹا نہ ہوگا، کوئی لمبا نہ ہوگا، کوئی چھوٹا نہ ہوگا، کوئی بڑا نہ ہوگا، سارے لوگوں کے قد کو 60 ہاتھ کے برابر کر دیا جائے گا۔ یہاں کسی کی آنکھ پھوٹی ہے، کسی کا دانت ٹوٹا ہے، کیسی جنت میں چلے جائیں گے؟ نہیں نہیں۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں سورۃ القمر لیلۃ البدر وجوہہم علی سورۃ القمر لیلۃ البدر، قیامت جنت میں جانے سے پہلے سب کی صورتوں کو اتنا خوبصورت کر دیا جائے گا، سب کی شکلوں کو اتنا خوبصورت کر دیا جائے گا، لیلۃ القمر جیسے رات میں چمکنے والا چاند ہو، اور چاند ہی نہیں لیلۃ البدر جیسے 14 رات کا چاند چمکتا ہے۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں قدوں کو برابر کر دیا جائے گا، چہروں کو خوبصورت کر دیا جائے گا، کسی کی آنکھ خراب نہ ہوگی، کسی کا ہاتھ خراب نہ ہوگا، کسی کا پیر خراب نہ ہوگا، سارے لوگوں کی باڈی کو اچھا کر دیا جائے گا، چہرے پہ ایک بھی بال نہ ہوگا۔ دنیا میں کتنی لمبی داڑھی ہو کوئی مسئلہ نہیں، مگر جنت میں ایک بال نہ ہوگا، اور سارے کے سارے لوگ جوان ہو کر کے جائیں گے۔ یہاں کوئی بچپن میں مر جاتا ہے، کوئی جوانی میں مر جاتا ہے، کوئی بڑھاپے میں مر جاتا ہے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں جنت میں سارے کے سارے لوگ جوان ہو کر کے جائیں گے۔ آئے اللہ کے نبی ان کی عمر کیا ہوگی؟ اللہ کے نبی فرماتے ہیں 30 سے لے کر 35 سال تک کی سب کی عمر ہوگی، یعنی سارے کے سارے لوگ جوان ہوں گے، کوئی بوڑھا نہیں ہوگا۔ کیا ہوں گے؟ جوان، نوجوان نہیں کہہ رہا ہوں، نوجوان کی عمر الگ ہوتی ہے، جوان کی، نوجوان کب ہوتا ہے پتہ ہے آپ کو؟ 20 سال سے لے کے 30 سال تک ہی جوان ہوتا ہے، نوجوان ہوتا ہے، اور 30 کے بعد جوان ہوتا ہے۔ تو کہاں تک بات آئی؟ سب کے قد برابر ہیں، چہرے سب کے خوبصورت ہیں، اور سب کی عمریں جوان کر دی جائیں گی۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں پھر جنت کے دروازوں کو کھولا جائے گا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جنت کے دروازوں کو کھولا جائے گا، جب جنتی جنت کے اندر داخل ہوں گے تو فرشتہ سلام کرے گا، السلام علیکم، سلام علیکم، تم پر سلامتی ہو، تب تم رہو، کھاؤ پیو، یہ جنت تو تمہارے لیے ہے، رہو، کبھی تمہیں اس جنت سے نکالا نہیں جائے گا۔ اب جب جنتی جنت میں چلے جائیں گے، جنتی جنت میں داخل ہو جائیں گے، جناب محمد رسول اللہ سب کے ساتھ آگے آگے ہوں گے، جنتی جنت میں داخل ہو گئے ہیں، اب جنت میں گئے ہیں تو مکان بھی ملیں گے، محل بھی ملیں گے جن کا اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے، ہاں محل بھی دیے جائیں گے۔ کیسے محل ہوں گے، کیسے گھر ہوں گے؟ ہم دنیا میں اپنا گھر بناتے ہیں اینٹ کا، پتھر کا، پہلے چونے کے گھر بنا کرتے تھے، اس سے پہلے پھوس کے مکان بنا کرتے تھے، مگر جنت کے اندر ایسا گھر نہیں ہوگا۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں لبنتم من فضہ لبنتم من ذہب، ایک اینٹ چاندی کی ہوگی، ایک اینٹ سونے کی ہوگی، اس کے اوپر دوسری اینٹ چاندی کی ہوگی، اس کے اوپر تیسری اینٹ سونے کی ہوگی، اس کے اوپر چوتھی اینٹ چاندی کی ہوگی، چاندی سونا، چاندی سونا، یہی ساری اس کی اینٹیں ہوں گی۔ دنیا کے اندر ہم اینٹوں کا مکان بناتے ہیں، جنت میں بھی اینٹوں کا مکان ہوگا، اینٹوں کا بنگلہ ہوگا، مگر وہ اینٹیں کیسی ہوں گی؟ اللہ کے نبی فرماتے ہیں ایک سونے کی ایک چاندی کی، ایک سونے کی ایک چاندی کی ہوگی۔ چاندی اس وقت کتنی مہنگی، عام آدمی خرید نہیں سکتا ہے چاندی،
औरतों के पास होता है कितने छुपा के, अपने शौहर को नहीं पता होता है कि इसने सोना चांदी कहाँ रखा है, बहुत छुपा के रखती है। मगर जन्नत के अंदर उन्हीं सोने की ईंटों से और चांदी से घर बनाया जाएगा, दीवार बनाई जाएगी, एक ईंट सोने की, एक ईंट चांदी की। और अल्लाह के नबी फरमाते हैं कुछ महल तो ऐसे बनाए जाएंगे, एक उसमें तीन तरीके के मोती शामिल होंगे, एक तो लाल मोती, एक हरा मोती और एक सफेद मोती शामिल किया जाएगा। इन तीन मोतियों से बंगले बनाए जाएंगे। और कैसा घर बनाया जाएगा? अल्लाह के नबी फरमाते हैं एक ही मोती को तराश तराश के घर बनाया जाएगा, दूसरे मोती का इस्तेमाल नहीं होगा। इतना बड़ा मोती होगा, इतना बड़ा मोती होगा कि उसको तराश तराश के उसी में घर बना दिया जाएगा। आज हम ताजमहल देखने जाते हैं, कोई दिल्ली जाता है, चलो दिल्ली आए हैं कम से कम ताजमहल तो देख लें। क्यों? क्यों? सफेद पत्थर का है, बहुत ज्यादा खूबसूरत है, बहुत ज्यादा सफेद है। कोई आदमी बाहर से हिंदुस्तान आता है, कम से कम उसकी तमन्ना ये होती है एक मर्तबा तो ताजमहल देख लूं, एक मर्तबा तो ताजमहल देख करके आ जाऊं, क्योंकि वो सफेद पत्थर का बना हुआ है। अल्लाह के नबी फरमाते हैं जन्नत में कुछ महल तो ऐसे हैं जो सफेद मोतियों को तराश तराश के बनाए गए हैं। अल्लाह के नबी जब दुनिया में आए थे, आपने अपने सहाबा से कहा था, आए मेरे सहाबा, मैंने जन्नत में एक सफेद मोती का महल देखा, बहुत ज्यादा खूबसूरत था। सहाबा कहते हैं आए अल्लाह के नबी वो महल किसका था? अल्लाह के नबी फरमाते हैं मैंने जिब्राइल से पूछा था तो उन्होंने मुझे बताया था आए अल्लाह के नबी कुरैश के आदमी का महल है, आए अल्लाह के नबी ये आपके सहाबी का महल है, आए अल्लाह के नबी उमर फारूक का महल है। अल्लाह के नबी कहते हैं आए उमर मैंने जन्नत में तुम्हारा महल देखा, बहुत ज्यादा खूबसूरत था, बहुत ज्यादा हसीनो जमील था और मैंने कदम भी बढ़ा लिया था। मैंने सोचा जब इतना अच्छा है तो अंदर से कितना ज्यादा अच्छा होगा, मैंने कदम बढ़ा लिया, मैं अंदर जाने लगा। लेकिन फिर मेरे दिल में ख्याल आया तुम दुनिया में बहुत ज्यादा शर्म करते हो, तुम दुनिया में बहुत ज्यादा गैरत करते हो, जब पर्दे की आयतें नाजिल नहीं हुई थी तब भी तुम कहा करते थे अल्लाह के नबी औरतों से पर्दा करने के लिए कहिए, आए उमर तुम्हें ये गवारा नहीं है कोई तुम्हारे घर में तुम्हारी इजाजत के बगैर आए जाए, आए उमर जब तुम्हारी गैरत ऐसी है तो मैं गैरत क्यों ना खाऊं, आए उमर इसीलिए मैं तुम्हारे महल में नहीं गया। हजरत उमर की आंखों में आंसू आ गए, आए अल्लाह के नबी आपने तो मुझे इतना ज्यादा पराया कर दिया, मेरे माँ बाप आप पे कुर्बान हो, आए अल्लाह के नबी मेरे माँ बाप आप पे फिदा हो, मेरा घर भी तो आप ही का घर है, आप चले जाते मुझे कोई परवाह नहीं थी। अल्लाह के नबी फरमाते महल कैसा होगा? एक ईंट सोने की, एक ईंट चांदी की, और कुछ महल तो ऐसे होंगे एक मोती सोने का, एक मोती लाल हरा और एक मोती सफेद, और कुछ महल तो ऐसे होंगे कि सफेद मोतियों को तराश तराश के बनाए गए होंगे। दुनिया के अंदर ऐसा कोई महल होगा? सोचो अल्लाह ने क्या तैयार कर रखा है। हम यहां मकान बनाते हैं, दो ईंटों को मिलाने के लिए बीच में सीमेंट भी लगाते हैं। सीमेंट लगाते हैं या नहीं लगाते हैं? क्या कहते हैं आप लोग सीमेंट को? सीमेंट ही कहते हैं ना, सीमेंट लगाते हैं। अल्लाह ताला ने भी दीवारों के दरमियान में सीमेंट लगाया है, अल्लाह ने भी उस दीवारों को जोड़ने के लिए मिट्टी लगाई है। और वो मिट्टी क्या है? अल्लाह के नबी फरमाते हैं वो कस्तूरी की मिट्टी है, वो जाफरान की मिट्टी है और उसमें जो कंकर डाले हुए हैं, हम जब सीमेंट बनाते हैं तो उसमें थोड़े कंकर भी डाल देते हैं ताकि दीवार मजबूत हो जाए। अल्लाह ने कंकर नहीं डाले हैं, बल्कि कंकर की जगह अल्लाह ताला ने याकूत डाले, मोती डाले, हीरे डाले, अल्लाह ताला ने लूलू और याकूत डाले हैं और उनसे उन ईंटों को मिला दिया है, उन ईंटों को मजबूत कर दिया है। सोने की ईंटें, चांदी की ईंटें और उनके बीच में कस्तूरी का मसाला लगा हुआ है, उनके बीच में जाफरान का सीमेंट लगा हुआ है और सीमेंट के अंदर मोती है, हीरे हैं, लूलू मरजान है और याकूत है। कितनी खूबसूरत अल्लाह की जन्नत होगी, कितनी खूबसूरत। ये जन्नत के बंगलों का हाल है। अब दुनिया के अंदर हम घर बनाते हैं, उसमें कमरा भी बनाते हैं, क्या जन्नत के अंदर भी हमारे घरों में कमरा होगा? जी हाँ, जन्नत के अंदर भी हमारे घरों में कमरा होगा, लेकिन वो कमरा कैसा होगा? अल्लाह ताला फरमाता है लहु मुग़रबुम मिन फौक़िहा ग़ुरब, कमरे के ऊपर कमरा, कमरे के ऊपर कमरा बगल में नहीं होगा बल्कि तले ऊपर एक के ऊपर एक कमरा होगा। और बाहर का मंजर क्या होगा? अल्लाह के नबी फरमाते हैं तजरी मिन तहतिहल अनहार, नीचे से नहरें जारी होंगी, नीचे से नहरें बह रही होंगी, नीचे से चश्मा बह रहा होगा।
किसी के घर के बाहर अगर क्या कहते हैं उसको नहाने का स्विमिंग पूल बन जाए, लोग कहते हैं अरे उसके घर में स्विमिंग पूल बनाए, कितना हसीन व जमील घर है उसका। तो समंदर के सामने अब तो खैर जगह नहीं है, लेकिन पहले जिन लोगों ने जगह खरीदी है वो बहुत महंगी, क्यों? उनके ठीक सामने समंदर दिख रहा है, पानी दिख रहा है। पानी इंसान देखता है तबीयत खुश हो जाती है उसकी, तबीयत खुश हो जाती है। पानी देखता है इंसान की फितरत के अंदर तबीयत खुश हो जाती है पानी देख करके। तो इंसान सुबह सुबह निकले आंखें मलता, आहा समंदर सामने, पानी ही पानी, कितना अच्छा लगता है। यहां तो सामने है, यहां महलों के नीचे से पानी बह रहा होगा, महलों के नीचे से। अल्लाह ताला फरमाता है तजरी मिन तहते हल अनहार, उनके महलों के नीचे से पानी जारी होगा, उनके महलों के नीचे से पानी बह रहा होगा। ये तो उनके महलों का हाल होगा। अब एक सवाल है, एक सवाल ये कि कुछ लोग ज्यादा अमल करते हैं, कुछ लोग कम अमल करते हैं, कुछ लोग बहुत ज्यादा करते हैं, कुछ लोग बहुत अमल करते हैं, क्या सबको जन्नत में एक ही तरीके का महल दिया जाएगा? नहीं नहीं, महल के दर्जे अलग होंगे। अल्लाह के नबी फरमाते हैं फिल जन्नत में अदा दर्जा, जन्नत के अंदर 100 दर्जे हैं, 100 मकाम है जन्नत के अंदर, 100 दर्जे हैं। अब कोई सोचे काश नीचे वाला ही दर्जा मिल जाए तब भी बहुत अच्छा है, अरे जन्नत का नीचे वाला दर्जा भी बहुत अच्छा है। नहीं, अल्लाह से सवाल करना है तो जन्नत के सबसे ऊंचे दर्जे का सवाल करो, और वो जन्नत कौन सी है? जन्नतुल, माशाल्लाह सब तो आता है आप लोगों को, जन्नतुल फिरदौस है। और जानते हो एक दर्जे और दूसरे दर्जे के बीच में कितना फर्क है, कितना फर्क। अल्लाह के नबी फरमाते हैं बैन समाई व दुनिया, जितना फर्क जमीन व आसमान के दरमियान का है और जमीन व आसमान के दरमियान कितना फर्क है। अल्लाह के नबी फरमाते हैं 500 साल तक चलते जाओ फिर भी जमीन से पहले आसमान पर नहीं पहुंचोगे, तो उन जन्नत के दोनों दर्जों के दरमियान इतना बड़ा फर्क होगा। इसीलिए अल्लाह के नबी फरमाते हैं आए लोगों, जब तुम अल्लाह से जन्नत का सवाल करो तो जन्नतुल फिरदौस का सवाल किया करो, क्योंकि वो सबसे ऊंचा दर्जा है, वो सबसे बुलंद मकाम है, और उस जन्नतुल फिरदौस के ऊपर अल्लाह ताला का अर्श है और उस अर्श पर रब मुस्तवी है। लिहाजा जब भी जन्नतुल जन्नत मांगो तो जन्नतुल फिरदौस मांगा करो। अल्लाह ताला हम सबको जन्नतुल फिरदौस नसीब फरमाए, जन्नतुल फिरदौस मांगो। और अल्लाह के नबी ने यह भी फरमाया आए लोगों, जन्नतुल फिरदौस में कैसा मकाम है, जन्नतुल फिरदौस में कैसा मकाम है जिसे मकाम महमूद कहा जाता है, और वो आज तक अल्लाह ने किसी को नहीं दिया। मुझे उम्मीद है कि अल्लाह ताला वो मकाम महमूद मुझे देगा। लिहाजा जब तुम नमाज से फारिग हुआ करो तो मेरे लिए भी दुआ कर लिया करो कि अल्लाह मेरे नबी को मकाम महमूद दे, और तुम दुआ करोगे तो मैं तुम्हारे लिए कयामत के दिन सिफारिश करूंगा। तो मेरे प्यारे साथियों, ये जन्नत का मामला है, महल बड़े बड़े हैं, नीचे से नहरें जा रही हैं, नीचे से नहरें जा रही हैं, सोने का चांदी का मोतियों का महल तैयार है अब जन्नत के अंदर। अब एक सवाल है, आदमी कैसे पहचानेगा ये मेरा घर है, कैसे पहचानेगा ये साजिद भाई का, ये अब्दुल्ला भाई का, किसके अंदर घुसू? अल्लाह ताला दिलों के अंदर बात डाल देगा। अल्लाह ताला हर चीज का मालिक अल्लाह है, हम जो बैठे हुए हैं अपनी मर्जी से नहीं बैठे हैं, ये अल्लाह की तौफीक है जो हम और आप यहां बैठे हुए हैं, इस पर अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। कितने लोग बाहर चीख रहे होंगे, चिल्ला रहे होंगे, गा रहे होंगे, चाय सूत रहे होंगे, उनसे अच्छे हम लोगों की अल्लाह ने हमें तौफीक दी, तो इस पर अल्लाह का शुक्र अदा करिए। देखिए आप अभी तकरीर करके यहां से अभी निकल जाइए, निकलिए तो डायरेक्ट आपके पैर आपके घर के अंदर चले जाएंगे, जाएंगे या नहीं जाएंगे आप इरादा मत करिए फिर भी चले जाएंगे, क्यों? ये आपकी फितरत के अंदर दाखिल हो चुका है, अल्लाह ताला ने डाल दिया है। जब जन्नत के अंदर जाएंगे तो ऑटोमेटिकली अपने अपने घरों में घुस जाएंगे, ऐसा नहीं होगा अब्दुल्ला साहब साजिद साहब के घर में घुस गए, अब्दुल सत्तार साहब अब्दुल्ला साहब के घर में नहीं, अपने अपने घर में हर इंसान चला जाएगा अपने अपने घर में। अब जन्नत में चले गए, इतना अजीम शान महल मिला है, अब जाहिर सी बात है जब लग्जरी महल है तो कपड़े भी तो होना चाहिए अच्छे से, कपड़े वपड़े मिलेंगे या नहीं? कपड़े भी मिलेंगे। यहां तो दफन किया जा रहा है, 500 रुपए की चादर कफन में दफन किया जा रहा है, कफन में दफन किया जा रहा है, और दफन करने के बाद वो चादर सड़ भी जाती है, गल भी जाती है। अब जन्नत में भी लिबास दिया जाएगा, यलबसूना सुंदुसुं व इस्तबरक, जन्नत के अंदर जो लिबास दिया जाएगा वो हरीर और रेशम का लिबास, रेशम का कपड़ा पहनाया जाएगा,
दुनिया के अंदर रेशम का कपड़ा अल्लाह ताला ने हराम कर रखा है, रेशम के कपड़ों को अल्लाह ताला ने हराम कर रखा है, मगर जन्नत में अल्लाह ताला रेशम का कपड़ा पहनाएगा। और वो कपड़ा कैसा होगा, वो कपड़ा कैसा होगा, आइए एक हदीस देख लीजिए। अल्लाह के नबी बैठे हुए हैं, सहाबाए किराम बैठे हुए हैं, अल्लाह के नबी के सामने एक रेशम का कपड़ा लाया गया, सहाबा उसको पकड़ पकड़ के छूने लगे, देखने लगे, इतना अच्छा, इतनी अच्छी रेशम, कोई चीज अच्छी होती है तो पकड़ के देखते, इतनी अच्छी। सहाबा भी छूने लगे, पकड़ पकड़ के देखने लगे, एक दूसरे से छीनने लगे। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, आए मेरे सहाबा, क्या तुम इस रेशम के पीछे पागल हो रहे हो, क्या तुम इस रेशम के पीछे पागल हो रहे हो, आओ मैं तुम्हें बताऊं, इस रेशम से अच्छी एक और रेशम है, और वो रेशम कौन सी है जो जन्नत में अता की जाएगी। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, मेरे एक सहाबी है हजरत साद इब्ने माज, हजरत साद इब्ने माज, उनको जन्नत में जो रुमाल दिया जाएगा, उनको जन्नत में जो हैंकरचीफ दिया जाएगा, दुनिया की सारी रेशमों को मिला दिया जाए, वो रुमाल दुनिया की सारी रेशम से भी ज्यादा अच्छा होगा। सोचिए जब रुमाल का ये हाल है तो कपड़ों का क्या हाल होगा, रेशम के हरीर के कपड़े पहनाए जाएंगे, रेशम के कपड़े पहन लिए, अब बैठना भी है ना, आराम आराम करेंगे या नहीं करेंगे, इतनी धूप से आए हैं, ठीक। मुत्तकीना फीहा अलल अराइक ला यरौना फीहा शम्सन वला ज़म्हरीरा, अच्छा अभी तो कपड़े पहनाए गए, ठीक है, इसके बाद जेवर भी पहनाए जाएंगे मर्दों को, असाविरहुम मिन फिद्दा, मर्दों को जेवरात भी पहनाए जाएंगे, उनके हाथों में अंगूठियां पहनाई जाएंगी, उनके सरों पर सोने का ताज लगाया जाएगा, जैसे दुनिया में बादशाहों और शहजादों के सरों पर ताज रखा होता है, ताज भी लगाया जाएगा, बन जाओ शहजादे। अब शहजादे बन गए, अब बैठोगे कहां, मुत्तकीन अलल अराइक ला यरौना फीहा शम्सन वला ज़म्हरीरा, ऊंचे ऊंचे तख्त लगा दिए जाएंगे, ऊंची ऊंची जगह बना दी जाएंगी, और वो सारे लोग उन तख्तों पर बैठ जाएंगे, तख्तों पर जलवा फरोज हो जाएंगे, शम्सन वला ज़म्हरीरा, और ना गर्मी होगी ना सर्दी होगी, शम्सन वला ज़म्हरीरा, ना धूप होगी ना बहुत ज्यादा सर्दी होगी, बीच का मौसम होगा, गुलाबी मौसम होगा, बड़ा खूबसूरत मौसम होगा। कल लोग बड़े खुश थे, क्यों, आज लोग बड़े खुश थे, बारिश हुई है ना, बड़ा मजा आ रहा था, लोग कितना अच्छा मौसम है मौलाना, एक साहब कहते चलो मौलाना बड़ा अच्छा मौसम है, टहल के आते हैं तो धूप कम थी, बड़ा अच्छा लग रहा था, वहां देखिए ऐसा मौसम है कि सर्दी भी नहीं गर्मी भी नहीं, गुलाबी मौसम, बिल्कुल गुलाबी मौसम, बैठे होंगे, अब आए हैं तो खाना पीना भी होगा ना, कुछ अब खिलाया जाएगा। अच्छा खाने से पहले ये समझ लो किन बर्तनों में खिलाया जाएगा, ये भी समझ लो। अल्लाह ताला फरमाता है यतूफु अलैहिम विल्दानुम मुखल्लदून, छोटे छोटे प्यारे बच्चे, नन्ही सी उम्र के बच्चे, और ये इतने खूबसूरत होंगे, इतने खूबसूरत होंगे, जैसे दुनिया के अंदर लूलू मरजान होते हैं, जैसे दुनिया के अंदर हीरे मोती होते हैं, वकासिम मिन मईन, और इनके हाथों में सोने के, चांदी के और शीशे के बर्तन होंगे, प्याले भी सोने के होंगे, गिलास भी चांदी के होंगे, बर्तन भी सोने के होंगे, प्लेटें भी चांदी की होंगी, ये तो जन्नतियों के खाने के लिए जो बर्तन होंगे वो सोने चांदी के और शीशे के होंगे। अब इनके अंदर जो खाना आएगा, सबसे पहले ज़ियादतु कैदिन नून, सबसे पहले मछली की कलेजी खिलाई जाएगी, नहीं खाने के लिए तो बहुत कुछ है, अल्लाह बे तैर मिम्मा यश्तहून, परिंदों का गोश्त है जो खाना है खाओ, लेकिन सबसे पहले यानी वेलकम ड्रिंक, वेलकम फूड जो मिलेगा आपको वो मछली की कलेजी होगी। अब मछली तो हम सब नहीं खाई है, ये मछली कलेजी खाई है किसी ने, नहीं खाई है ना, इतनी सी मछली कलेजी होती है। अच्छा एक चीज और याद रहे कि मछली का गोश्त एक ऐसा गोश्त है दुनिया के अंदर जिसमें सबसे ज्यादा प्रोटीन पाया जाता है, सबसे ज्यादा प्रोटीन, तो कलेजी इतनी सी निकलती है, हमने आपने कभी कलेजी नहीं खाई है, अब अगर कलेजी खाने का मन हो तो बताओ कितनी मछलियां काटना पड़ेंगी, कितनी, तकरीबन 20-30 मछलियां काटोगे तब तुम्हारे पास आधा किलो कलेजी हो पाएगी, और कितने की मछली हो जाएगी, 3-4 हज़ार की मछली हो जाएगी, कोई खरीदेगा नहीं, 3-4 हज़ार में पूरे खानदान की दावत हो जाएगी, मछली की कलेजी क्या लेंगे,
تو جو چیز دنیا کے اندر سب سے مہنگی ہے آخرت میں وہی جنت کے اندر سب سے پہلے کھلائی جائے گی، سب سے پہلے۔ اللہ تعالیٰ اللہ کے نبی فرماتے ہیں سب سے پہلے جنت کی کلیجی پہ پیش کی جائے گی، اور جنتی سب سے پہلے جنت کی کلیجی کھائیں گے۔ تو جنت کے اندر جو مہمان نوازی ہوگی سب سے پہلے جنتیوں کو کلیجی دی جائے گی، سب سے پہلے جنتی کلیجی کھائیں گے۔ اب کھانا وانا کھا لیا، اب کچھ میٹھا بھی تو ہو جائے، یہاں تو کدو کی کھیر ہو جاتی ہے، پان ہو جاتا ہے، وہاں بھی تو کچھ میٹھا ہو جائے۔ ہاں وہاں بھی میٹھا ہوگا۔ کلما رزقوا منها من ثمرة الرزق قالوا هذا الذي رزقنا من قبل واتوا به متشابها۔ کھانا کھانے کے بعد ان کے سامنے پھلوں کو پیش کیا جائے گا، انگور ہوں گے، سیب ہوں گے، انجیر ہوں گے، کھجور ہوں گے، سارے پھلوں کو پیش کیا جائے گا۔ کلما رزقوا منها من ثمرة الرزق، جنتی کہیں گے یہ کیا لے آئے ہو، فرشتے کہیں گے یہ کھجور لے آئے، یہ تو سیب لائے، یہ انار لائے، کیلے لائے، جنتی کہیں گے یہ کیا لے کر کے آئے ہو، ہم جنت میں آ گئے ہیں، ارے سیب تو میں نے دنیا میں بھی کھایا تھا، انگور تو میں نے دنیا میں بھی کھایا تھا، کھجور تو میں دنیا میں بھی کھا کر آ رہا ہوں، یہ کیا لے کر کے آ گئے ہو۔ وہ تو بھی متشابہ، یہ تو اسی کی طرح ہے۔ فرشتے کہیں گے تم جو دنیا کے اندر کھا کر کے آئے ہو یہ سے بہت زیادہ الگ ہے، نام ملتے جلتے ہیں، نام تو ایک ہے مگر ذائقے الگ ہیں، دونوں کی مقدار الگ ہے۔ اور اللہ کے نبی فرماتے ہیں جب میں نے جنت کو دیکھا تو میں نے دیکھا جنت میں کھجور کا بہت بڑا گچھا تھا، کھجور وہ انگور کا ایک بہت بڑا گچھا۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں میں اس گچھے کے قریب گیا اور میں نے اس گچھے کو توڑنا چاہا، اور میرے صحابہ جان لو وہ گچھا اتنا زیادہ بڑا تھا اگر وہ دنیا میں آ جاتا تو دنیا کے سارے لوگ قیامت تک اسے کھاتے رہتے، لیکن اس گچھے کے اندر سے انگور ختم نہ ہوتے۔ وہ اتو بھی متشابہ، آئے اللہ کے بندے یہ انار تو ہے، یہ کھجور تو ہے، یہ انجیر تو ہے، مگر یہ دنیا کی طرح نہیں ہے، دنیا کے اور یہاں کے پھلوں میں بہت زیادہ فرق ہے۔ پھل لگ دیے گئے، مقطوعات ولا ممنوع، اور ان کھانوں کو کبھی ان کے سامنے سے ہٹایا نہیں جائے گا، اور کبھی ان لوگوں کو اس چیز سے روکا نہیں جائے گا۔ ایک بات بتاؤں، ہم لوگوں کے سامنے زیادہ کھانے ہوتے ہیں بعد میں ہٹا لیے جاتے ہیں۔ میں اپنی مثال دیتا ہوں، میں آپ کے گھر کا مہمان بنا، پہلے نارے مولانا صاحب آئے ہیں، گئے بازار سے بکرا، مرغا، مچھلی اور تین قسم کی روٹی، اصلی گھی کے پراٹھے لا کے رکھ دیے۔ اب ایک دن تو آرام سے کھایا، اب صاحب کو یہ معلوم چل گیا کہ دوسرے دن بھی رکنے والے ہیں، دوسرے دن بکرا ختم، ایک چیز آئٹم ختم ہو جاتا ہے، ہوگا نہیں ہوگا، بکرا ختم، اب کیا ہے، مرغا ہے، اب دال آ گئی ہے، دال، اب چاول ہے، روٹی ہے، یہ معلوم چلا اگلے دن اور رکنا ہے، تب مرغا بھی ختم، اب کیا ہے، دال چاول روٹی، اس کے بعد اور رکنا ہے، پھر تو وہ بھی مشکل سے ملے گا۔ تو یہاں معاملہ کیا ہے، دن بڑھتے جاتے ہیں، آئٹم ختم، لیکن لا مقطوعات ولا ممنوع، وہاں کوئی چیز ختم نہیں ہوگی اور کسی چیز سے روک نہیں، کھاؤ کتنا کھانا ہے، کھاؤ کتنا پینا ہے، قیامت میں کسی چیز سے روکا نہیں جائے گا، خوب کھاؤ۔ اب لقمہ اٹک گیا، تو لقمہ اٹک گیا پھر کیا کرو گے، چار چیزیں پینے کے لیے ملیں گی، سمجھ رہے ہیں، سمجھ میں آ رہا ہے، ڈھائی کلو کی گردن ہلاتے ہیں آپ لوگ، 200 گرام کی زبان نہیں ہلا پاتے ہیں۔ اب لقمہ اٹک گیا تو پینے کے لیے ملے گا، کیا ملے گا، پینے کے لیے چار چیزیں ملیں گی، وَأَنْهَارٌ مِّن مَّاءٍ غَيْرَ آسِن، پانی ملے گا، اور وہ پانی کیسا ہوگا، غیر آسن، اس میں بدبو نہیں آئے گی۔ یہاں دنیا کے اندر اگر ہم 2-3 دن کے لیے پانی کو بند کر کے رکھ دیں تو اس پانی کے اندر بدبو آ جاتی ہے، غیر آسن، مگر جنت کا پانی ایسا ہوگا اس کے اندر بدبو نہیں آئے گی۔ وَأَنْهَارٌ مِّن لَّبَن، اور دودھ بھی ملے گا، دودھ کی نہریں ہوگی، لم يتغیر طعامه، اور اس دودھ کا ذائقہ کبھی بدلے گا نہیں۔ آپ شام کو دودھ رکھ دیجئے، صبح اٹھئے آپ کو پھٹا ہوا ملے گا، دودھ پینے کے قابل نہیں ہوگا، مگر جنت کا دودھ ایسا ہے اس کا کبھی ذائقہ نہیں بدلے گا۔ وانہار من خمر، اور شراب بھی ملے گی، شراب کی بھی نہر ہوگی، اور شراب ایسی ملے گی جب پیو گے تو مزہ آئے گا، یہاں دنیا کی شراب ہم پی لیں ذہن کہیں اور چلا جاتا ہے، نالی میں پڑے ہوتے
होते हैं, रोड के किनारे पड़े होते हैं, कुत्ता मुंह पे पेशाब कर रहा होता है, या हमारा जहन साकित हो जाता है, मगर जन्नत की शराब ऐसी होगी कि हमारा जहन साकित नहीं होगा। वन अनहारुम मिन असल मुसफ्फा, और शहद की भी नहर होगी, साफ और शफाफ शहद तुमको नसीब होगा। दुनिया के अंदर इस वक्त आपको शहद नहीं मिल पाएगा। कितने बड़े मुल्ला जी, हाजी साहब, काजी साहब आ जाए, असली शहद नहीं देते, नहीं देते हैं, कस्में तो बहुत खाएंगे असली है, लेकिन जन्नत के अंदर प्योर चीजें मिलेंगी। नहरें बह रही होंगी, कितना खाना है खाओ। और एक नुक्ता बताऊं जन्नत की नहर के बारे में, हैं सुनेंगे? हमारी यहाँ की नहरें क्या है, अंदर गड्ढा होता है ना, जमीन के अंदर गड्ढा होता है और बह रही है, मगर जन्नत का ये मामला नहीं है। अल्लाह के नबी फरमाते हैं जन्नत के अंदर सारी नहरें जन्नत की जमीन के ऊपर बह रही हैं, यहां जमीन के नीचे बहती हैं, जन्नत की सारी नहरें जमीन के ऊपर बह रही हैं, और उनका जो किनारा है, उनका जो किनारा है वो सारा मोती और याकूत का बना हुआ है, पूरे दोनों किनारे मोती और याकूत के बने हुए हैं। तो ये जन्नत की नहरों का हाल है। जन्नत में दाखिल हो गए, घर मिल गया, खाना पीना हो गया, मसंदे मिल गई, अब बुजुर्गों के लिए हूरें भी मिलेंगी। इसका इंतजार हो रहा था बहुत देर से, अब हूरें भी मिलेंगी। अल्लाह ताला फरमाता है फीहा अज़वाजुम मुतहरा, और हमने जन्नत में उनके लिए नेक बीवियों को तैयार कर रखा है, उनके लिए जन्नत में पाक बीवियों को तैयार कर रखा है। पाक का क्या मतलब? दुनिया में हमारी बीवियों के थूक आता है, किसी भी हूर के मुंह से थूक नहीं आएगा, नाक नहीं आएगा, हैज नहीं आएगा, निफास नहीं आएगा, सारी की सारी हूरें पाक और शफाफ होंगी। कासियातु तर्फी लम यतमिथुन्ना, और वो बहुत ज्यादा शर्मीली होंगी, बहुत ज्यादा शर्माने वाली होंगी, बहुत ज्यादा खूबसूरत होंगी। वहूरुन ईन कामसालिल लुलुइल मकनून, और उनकी आंखें चमकती हुई होंगी जैसे हीरे चमक रहे हो, जैसे कि मोती चमक रहे हो। अल्लाह के नबी इरशाद फरमाते हैं जन्नत की हूरें इतनी ज्यादा खूबसूरत है, इतनी ज्यादा खूबसूरत है, अगर वो दुनिया में झांक ले तो पूरी दुनिया उनके खुशबू से मुअत्तर हो जाए, पूरी दुनिया उनके परफ्यूम से मुअत्तर हो जाए। अल्लाह के नबी फरमाते हैं अगर अपना दुपट्टा गिरा दे तो पूरी दुनिया उनके दुपट्टे के लिए परेशान हो जाए। अल्लाह के नबी फरमाते हैं जब जन्नती जन्नत में जाएंगे और अपनी बीवियों को देखेंगे, हूरों को देखेंगे, जिस पर 70-70 जोड़े लिबास के होंगे, और उनकी पिंडलियों का गूदा भी नजर आ रहा होगा, उनकी पिंडलियों का गोश्त भी नजर आ रहा होगा। साहब अल्लाह के नबी फरमाते हैं और बस इतना ही नहीं बल्कि मर्दों की ताकत के अंदर इजाफा कर दिया जाएगा, मर्दों की ताकत को और ज्यादा बढ़ा दिया जाएगा। साहबा कहते हैं आए अल्लाह के नबी कितना ज्यादा बढ़ा दिया जाएगा, कितनी ज्यादा ताकत दी जाएगी? अल्लाह के नबी फरमाते हैं 100-100 मर्दों की ताकत एक ही आदमी को दे दी जाएगी, 100-100 मर्दों की ताकत एक ही आदमी को। यह जन्नत का मामला होगा। तो जन्नत के अंदर हूरें मिलेंगी, बीवियां भी मिलेंगी अपनी, सिर्फ हूरें ही नहीं मिलेंगी बल्कि बीवियां मिलेंगी, उनसे भी काम चलाना है आपको। एक मौलाना साहब थे, उनके पास एक आदमी आया, जन्नत के ऊपर तकरीर थी, कहा मौलाना साहब ये औरतों आदमियों को तो हूर मिल गई, औरतों को क्या मिलेगा? हूरा मिलेगा, हूरा। कहा हूरा क्या है? कहा मैं हूं हूरा मैं ही हूं हूरा। तो खैर ये एक अलग चीज है, आप लोग हंस लिए, लेकिन जन्नत के अंदर मर्दों को उनकी बीवियां भी मिलेंगी अगर वो जन्नती है, और जब जन्नती नहीं है फिर हुरे तो हैं ही आपके लिए। तो कितनी चीजें हो गई, घर मिल गया, कपड़े पहन लिए, खाना पीना हो गया, बीवियां भी मिल गई। अब दुनिया के अंदर कब तक रहोगे? हम दुनिया के अंदर रहते हैं, एक साल करूल में रह लिए, अब कहते चलो आओ टहल के आते हैं हैदराबाद, बहुत दिन हो गए कि बाहर नहीं निकले, बोर हो जाता है, तबीयत ऊब जाती है। तो जन्नत के अंदर भी लोग कहेंगे अपनी बीवी चलो टहल करके आते हैं कि घूम करके आते हैं। तो अल्लाह ताला ने जन्नत में उनके लिए खेमों को लगा रखा है, खेमों को, और उनके लिए दरख्तों को लगा रखा है। और वो पेड़ कैसे हैं? अल्लाह के नबी फरमाते हैं आदमी अगर अपना घोड़ा दौड़ाए 40 साल तक दौड़ाता रहेगा तब भी एक पेड़ की छांव उसके ऊपर से खत्म नहीं होगी, इतनी ज्यादा छांवदार पेड़ होगी। अल्लाह के नबी फरमाते हैं जो आदमी एक मरतबा सुभान अल्लाह पढ़ ले, एक मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ ले, एक मरतबा अल्लाहु अकबर पढ़ ले, अल्लाह उसके लिए जन्नत के अंदर 3 पेड़ लगा देता है, और उन पेड़ों की छांव ऐसी है कि 40 साल तक आदमी घोड़े पर सवार रहे तब भी उसकी छांव खत्म होने वाली नहीं है। तो ये तीनों चीजें जरूर भी जरूर पढ़ा कीजिए, तीनों चीजें।
तो यहाँ टहलने भी जाएंगे। अब एक चीज़ और है, मन होगा कि चलो मिलने फलां साहब रहते थे, साजिद भाई रहते थे गड्ढे वाले, चलो उनसे भी मिलने बहुत दिन हो गए, जन्नत के अंदर, वो भी जन्नत के अंदर है, तो मुलाकातें भी होंगी, जाने भी दिया जाएगा। अल्लाह के नबी फरमाते हैं जन्नत के अंदर हर जुमे को एक बाजार लगाया जाएगा, हर जुमे को एक मार्केट लगा होगा। अल्लाह के नबी फरमाते हैं जन्नत के अंदर हर जुमे को एक मार्केट लगाया जाएगा, हर जुमे को एक बाजार लगाया जाएगा, और लोग उस बाजार के अंदर जाएंगे, उस बाजार के अंदर जाएंगे, एक दूसरे से मुलाकातें भी करेंगे, एक दूसरे से मिलेंगे, एक दूसरे से बातें भी करेंगे। यहाँ चाय पे मिलते हैं, आइए अब्दुल्ला के होटल पे, यहीं खड़े आइए, आइए फला डोसे वाले होटल पे यहीं खड़े आइए, वहाँ बाजारों पे मिलेंगे, जो यहाँ नहीं मिलेगा वो वहाँ मिलेगा। यहाँ जन्नत के बाजार में और जुमे के दिन लगेगा, वहां अपने इलाके के लोगों से मिलेंगे, अपने जान पहचान के लोगों से मिलेंगे, अपने मोहल्ले वालों से मिलेंगे, और जब पलट करके घर जाएंगे तो उनकी बीवियां कहेंगी, हाय हाय मेरे शौहर तुम कितने खूबसूरत लग रहे हो, तुम कितने ज्यादा जीनो जमील लग रहे हो, अभी जब गए थे तब तो इतने ज्यादा खूबसूरत नहीं थे, अब इतने ज्यादा हसीनो जमील क्यों लग रहे हो। ये अपनी बीवियों से कहेंगे, जब हम तुम्हें छोड़कर गए थे तब तुम भी इतनी खूबसूरत नहीं लग रही थी, अब तुम भी बहुत ज्यादा खूबसूरत लग रही हो, तुम भी बहुत ज्यादा हसीनो जमील लग रही हो। ये इनकी खूबसूरती की तारीफ करेंगी, ये इनकी खूबसूरती की तारीफ करेंगे, और ये सारे के सारे लोग जन्नत के अंदर रहेंगे, जन्नती जन्नत में चले जाएंगे, उनको जन्नत की नेमतें मिल जाएंगी, उनको जन्नत की सारी चीजें मिल जाएंगी, और जहन्नमी जहन्नम के अंदर रहेंगे। अब जन्नती जन्नत में, जहन्नमी जहन्नम में, तो ये थी जन्नत और जहन्नम का, जन्नत का मामला। अब एक सवाल है, अब जन्नतियों को दो चीजों का खतरा रहेगा, दो चीजों का, क्या कहीं ऐसा ना हो निकाल दिए जाए जन्नत से, और कहीं ऐसा ना हो कि अल्लाह ताला नाराज हो जाए। ये दो चीजों का खतरा हमेशा लग रहा है। अल्लाह के नबी फरमाते हैं जब जन्नती जन्नत में चले जाएंगे और जहन्नमी जहन्नम में चले जाएंगे, तो इन दोनों के सामने एक दुम्बे को ज़िबा कर दिया जाएगा, इन दोनों के सामने एक बछड़े को ज़िबा कर दिया जाएगा, और अल्लाह ताला फरमाएगा, आए जन्नतियों, आए जहन्नमियों, देख लो ये तुम्हारी मौत है, अब हमने इसको ज़िबा कर दिया है, अब तुम्हें कभी मौत नहीं आएगी, लिहाजा जो जन्नत में चला गया वो जन्नत में हमेशा हमेशा रहेगा, तो अब जो जन्नत में चला गया उसको डरने की जरूरत नहीं है, कभी निकाला नहीं जाएगा। अब एक खतरा और है, कहीं अल्लाह नाराज ना हो जाए, कहीं अल्लाह कोई बात बुरी ना लगे। अल्लाह ताला कहेगा या अहलल जन्ना कालू लबैक, अरे जन्नतियों कहां हो, सारे जन्नती कहेंगे अल्लाह यहां है, लबैक या अल्लाह लबैक यहां है। अल्लाह फरमाए कोई तकलीफ, मुझसे राजी तो हो, अरे जन्नतियों मुझसे राजी तो हो, जन्नती कहेंगे लम्मा लना, इतनी प्यारी जन्नत दे दी, इतने अच्छे महल दे दिए, इतने अच्छे मकानात दे दिए, अल्लाह अब भी तुझसे कोई शिकायत, अब भी तुझसे कैसी नाराजगी, नहीं अल्लाह हम तो तुझसे राजी हैं। अल्लाह फरमाएगा अच्छा चलो मैं भी तुमसे राजी हूं, अब तुम्हारी किसी बात का कभी बुरा नहीं मानूंगा, तुम्हारी किसी बात का कभी बुरा नहीं मानूंगा, तो जन्नतियों को कभी निकाला नहीं जाएगा और जन्नतियों से कभी अल्लाह ताला नाराज नहीं होगा। तो ये जन्नत का मामला है। अब जन्नत की सबसे बड़ी नेमत है, लास्ट में जन्नत की सबसे बड़ी नेमत क्या है, अल्लाह ताला का दीदार किया जाएगा, ये सबसे बड़ी नेमत है, इसके आगे जन्नत की सारी नेमतें फेल है। अल्लाह ताला कहेगा जन्नतियों और कुछ चाहिए, कहा अल्लाह बस सब कुछ तो मिल गया, कहा मैंने अपना वादा पूरा कर दिया, कहा अल्लाह तेरा वादा बरहक है तूने पूरा कर दिया, कहा कुछ नहीं चाहिए, कहा नहीं अल्लाह सब कुछ तो मिल गया। अल्लाह कहेगा मेरा दीदार नहीं करना है, कहा अल्लाह बिल्कुल करेंगे, पर्दा हटाया जाएगा, जन्नती जब अल्लाह के चेहरे को देखेंगे, अल्लाह का दीदार करेंगे, कहेंगे अल्लाह तेरे चेहरे के आगे जन्नत की सारी चीजें रूखी हैं, जन्नत की सारी चीजें फीकी हैं। तो ये अल्लाह ताला की सबसे बड़ी नेमत और सबसे बड़ा इनाम होगा जन्नत के अंदर कि वो अपना दीदार कराएगा, और एक बार नहीं बल्कि हर रोज पर डे जन्नती अल्लाह ताला का दीदार करेंगे। तो मेरे प्यारे साथियों जन्नत का मंजर है, तो इसमें जाने की कोशिश कीजिए। अल्लाह के नबी फरमाते हैं हुफ्फतिल जन्नतु बिल मकारह, जन्नत ये कांटों से घिरी हुई है, जन्नत के रास्ते में बहुत दुश्वारियां हैं, लेकिन उस दुश्वारियों को आपको इस दुश्वारी भरे रास्ते से गुजरना है और इस जन्नत के अंदर जाना है। तो ये तो जन्नत का मामला है। अब आखिरी चीज और मैं बता दूं
कि जन्नत के अंदर एक आखिरी शख्स जिसके जाने के बाद दुनिया जन्नत के अंदर और कोई नहीं जाएगा, उसके हालात कैसे होंगे? उसके हालात, एक आदमी को जहन्नम से निकाला जाएगा, लड़खड़ा रहा होगा, लड़खड़ा गिर रहा होगा, उड़ रहा होगा, उसको एक पेड़ नजर आएगा, पेड़ कहेगा अल्लाह मेरा दिल चाहता है कि इस पेड़ के नीचे बैठ जाऊं और जो पानी निकल रहा है मैं अपना मुंह धो लूं, अल्लाह मैं फल खा लूं। अल्लाह कहेगा पागल हो रहा है तू, जन्नत जहन्नम से निकाला गया। कहेगा अल्लाह बस यही तमन्ना है मेरी, ये पूरी कर दी। कहा ठीक है। अब ये उस दरख्त के पास जाएगा, उसमें अपना मुंह धोएगा, हाथ धोएगा, अपने आप को साफ करेगा। अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि एक दरख्त उसके सामने और बड़ा सा उगाएगा जो पहले वाले से ज्यादा खूबसूरत होगा। कहेगा अल्लाह इतना खूबसूरत पेड़, मुझे एक मरतबा इस पेड़ की छांव ले लेने दे, इसका पानी पी लेने दे, इसके पानी से हाथ पैर धो लेने दे। अल्लाह कहेगा नहीं, मैंने तुझे इजाजत दी, तूने मुझसे कहा था एक पेड़ पर तो मैंने जाने दिया, अब नहीं जाने दूंगा। कहेगा अल्लाह वादा कर रहा हूं इसके बाद कोई चीज नहीं मांगूंगा, अल्लाह वादा कर रहा हूं। अल्लाह कहेगा देख वादा कर रहा है। कहा हाँ। कहा ठीक है जाओ। अब उस पेड़ के करीब जाएगा, उसका फल खाने वाला होगा कि अल्लाह एक और खूबसूरत पेड़ उगा देगा। कहेगा अल्लाह पागल हो रहा है क्या, पागल हो रहा है? कहा अल्लाह तूने वादा किया था ना? कहा अल्लाह आखिरी बार कह रहा हूं, इसके बाद कुछ नहीं मांगूंगा। कहा ठीक है वादा। कहा वादा कर रहा हूं। गया उसके पास, अभी उसका फल खाने वाला है, देखेगा जन्नत के करीब एक पेड़। अल्लाह इधर और चला जान दे, अल्लाह यहां और। अल्लाह कहेगा नहीं। कहा नहीं अल्लाह आखिरी बार, इसके बाद कोई चीज नहीं मांगूंगा। अब जब उस पेड़ के करीब जाएगा तो जन्नत के अंदर जो लोग चल रहे होंगे, उड़ रहे होंगे, बैठ रहे होंगे, बातें, उसकी आवाज इसके कानों में आएगी और इसकी तमन्ना होगी काश मैं इस जन्नत के अंदर चला जाऊं इस जन्नत, मगर उसको उम्मीद नहीं होगी मैं इतना गुनहगार हूं कि जहन्नम में सबसे लास्ट में निकाला जा रहा हूं, इसको उम्मीद नहीं होगी, इसको उम्मीद नहीं होगी। अल्लाह ताला फरमाएगा मेरे बंदे क्या तू नहीं चाहता है मैं तुझे ऐसी हुक्मरानी और ऐसी सल्तनत दे दूं जैसी दुनिया में राजा महाराजाओं की थी, बादशाहों की थी? कहेगा अल्लाह मुझसे मजाक कर रहा है तू, मुझसे मजाक कर रहा है, मैं इतना गुनहगार हूं और मुझे ऐसा महल और ऐसी सल्तनत मिल जाएगी? अल्लाह के नबी हंस देते हैं। साहबा कहते हैं अल्लाह के नबी आप क्यों हंस रहे हैं? अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि अल्लाह ताला इसकी बात पे हंस दिया, अल्लाह ताला को हंसी आ गई। अल्लाह ताला फरमाता है मेरे बंदे मैं तुझसे मजाक नहीं कर रहा हूं, और ऐसे आदमी के लिए जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाएंगे और इसको जन्नतुल फिरदौस, इसको जन्नत में दाखिल कर दिया जाएगा। तो ये वो शख्स होगा जो जन्नत के अंदर सबसे लास्ट में और सबसे एंड में जाएगा। तो मेरे प्यारे साथियों ये जन्नत के मौजू पर कुछ बातें थी और बहुत तरतीब के साथ थी कि हम कैसे जाएंगे, क्या क्या माजरात होंगे और किस तरीके से कहां किसको किस मकाम पर जाना है, ये सारी चीजें आपके सामने आ गई हैं। अब इंशाल्लाह परसों जो हमारी गुफ्तगू होगी, लास्ट गुफ्तगू होगी, वो जहन्नम के मौजू पर होगी। अल्लाह ताला हमें आपको जन्नतुल फिरदौस नसीब फरमाए और ऐसे अमल करने की तौफीक अता फरमाए कि हम और आप बहुत आसानी से जन्नत के अंदर चले जाएं। ये आपकी रात है, ये मांगने की रात है, आप मांगिए। बस वाखु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, वस्सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाह। थोड़ा सा हमारे एक मिलने वाले आए हैं, जैसे मैंने ईशा में भी ऐलान किया था उनके तआवुन के लिए, तो उनका भी तआवुन करते जाइएगा। और दूसरी चीज़ ये है कि जिस मस्जिद में हम और आप हैं उस मस्जिद का एक यूट्यूब चैनल है। देखिए इस वक्त दावत का मैयार बहुत ऊपर उठ चुका है, ठीक है, बहुत ऊपर, और दावत के जो भी वसीले अख्तियार किए जाए वो जायज़ हैं। तो यूट्यूब पर एक चैनल है मस्जिद गोंडा यूट्यूब चैनल, तो उसको आप सब्सक्राइब कीजिए और मेरे पूरे महीने की तफसीर और जितने प्रोग्राम हैं जितने खुतबे हैं सब आपको उस चैनल के अंदर मिल जाएंगे। वाखरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह।